अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने सोचा आप लोग अपनी फिंचें दिखा देता हूँ। और ये जो है तकरीबन 3 से 4 जोड़े लेकर आया था और माशाल्लाह वीआईपी भरपूर हो गए ये बच्चे दे के। और मैं आप लोगों को इसका दाना भी दिखाऊँ। दाने में मैं कम नहीं दे रहा हूँ लोगों को। और ये जो है ये इन्हीं के बच्चे हैं सारे, बहुत माशाल्लाह वीआईपी प्रोग्रेस दे रहे हैं। और दाने में सिर्फ जो है मैं कम नहीं दे रहा हूँ लोगों को। तकरीबन 2 से 3 जोड़े लेकर आया था और ये इतने माशाल्लाह तकरीबन मेरे में बस 8 से 10 जोड़े हैं।